जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो हम देखने वाले हैं इन्वर्टर पे फ़ैन आवाज़ क्यों करती है। अक्सर आप देखे होंगे जब भी इन्वर्टर पे आप फ़ैन को चालू करते हैं उस फ़ैन से आपको एक हमिंग साउंड की आवाज़ सुनने को मिलती होगी, लेकिन वह साउंड किस वजह से आती है इस वीडियो में यही सब हम डिस्कस करने वाले हैं। आप लोग से रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के बाद आपको यह मन में जो डाउट होगा वह क्लियर हो जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें, हमारे इंडिया में जो होती है वो हमारे इंडिया में 50 हर्ज फ्रीक्वेंसी होती है। ठीक, 50 फ्रीक्वेंसी जितनी भी लोडें होती है हमारे इंडिया में जितनी भी लोड होती है वो सभी लोड क्या होती है 50 फ्रीक्वेंसी पर डिज़ाइन की गई होती है। ठीक, यदि हम उस लोड को 60 हर्ज दें तो भी दिक्कत होगी, या फिर उस लोड को हम 40 हर्ज दें फिर भी वह दिक्कत होगी। तो इस कंडीशन में क्या होता है, हमारी जो लोड होती है जो 60 हर्ज पर 50 हर्ज पर डिजाइन की गई है, तो उस लोड को 50 हर्ज का ही फ्रीक्वेंसी मिलना चाहिए। तो आप यदि इस लोड को 50 हर्ज फ्रीक्वेंसी ना मिले तो उस कंडीशन में हमें कुछ दिक्कत देखने को मिल सकती है। वही दिक्कत हमें इन्वर्टर में देखने को मिलती है। ठीक, तो अभी हम देख लेते हैं दोस्तों, जो आपको एसी करंट का जो वाइफॉर्म होती है, आप सभी को पता होगा एसी करंट का जो वाइफॉर्म होती है कुछ इस प्रकार से होती है। वो हम दिखाते हैं, कुछ इस प्रकार से होती है। ठीक, ये क्या होगा, ये एसी करंट का वाइफॉर्म होगा, यही हमारी फ्रीक्वेंसी भी होती है। यहाँ से चल के यहाँ तक आई है, ये हमारी एक फ्रीक्वेंसी हो गई है। यदि हम दूसरी डायग्राम आपको दिखाएं, जैसे कि यहाँ से यहाँ एक फ्रीक्वेंसी होगी, फिर यहाँ से यहाँ दो फ्रीक्वेंसी होगी, यहाँ से यहाँ फिर 3 फ्रीक्वेंसी होगी। फ्रीक्वेंसी हम इसी को कह रहे होते हैं, जो कि एक सेकेंड में जो हमारी से 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, तो एक सेकेंड में ये हमारी ऑन होगी और एक सेकेंड में हमारी ऑफ होगी, जो कि हमारी नंगी आंखें से नहीं पता देती है। ठीक, इसी को हम फ्रीक्वेंसी कह रहे होते हैं। तो इन्वर्टर में क्या होती है, आपको पता है एसी करंट को चलने के लिए हमें एसी प्योर एसी का ज़रूरत होती है, लेकिन उस कंडीशन में क्या होता है, इन्वर्टर हमें प्योर एसी करंट नहीं दे पाती है, उसमें कुछ न कुछ दिक्कत होती है। तो आपको बताएं कि जो हमारी एसी करंट होती है, एसी करंट को हम डीसी करंट में करके एक बैटरी में स्टोर करते हैं। उसके बाद एक इन्वर्टर लगा के उस बैटरी में हम कनेक्ट करके इस इन्वर्टर को लगा के हम अपने घर में इस इन्वर्टर से हम अपने घर में इसको कनेक्ट कर देते हैं। ठीक, ये हमारी इन्वर्टर हो गई, ये हमारी बैटरी हो गई, और यहाँ इन्वर्टर और इस हम घर में कनेक्ट करते हैं। ठीक, तो ये जो इन्वर्टर हम यहाँ पे लगाए हैं, इस इन्वर्टर में क्या हुआ, वह इन्वर्टर हमारी प्योर एसी करंट नहीं दे रही है। ठीक, ये जो हमारी इन्वर्टर है ये हमारी प्योर एसी करंट नहीं दे रही है। उस वजह से क्या होती है, हमारी जो लोड होती है उस लोड में हमें कुछ कमियां देखने को मिलने लगती है। ठीक, तो यहाँ तो अब देखें एसी करंट कुछ इस प्रकार से है, लेकिन अभी हम आपको दिखाते हैं डीसी करंट हमें किस प्रकार से एसी करंट देती है। ठीक, यहाँ भी हम आपको बना कर दिखाते हैं, जो हमारे एसी करंट जो इन्वर्टर है जो एसी करंट निकलती है कुछ इस प्रकार से निकलती है। ठीक, यहाँ आप देख सकते हैं, ये थोड़ा दिक्कत हो गया, यहाँ आप देख लीजिएगा कुछ इस प्रकार से स्क्वायर वेव हमारी इन्वर्टर होती है। जो इन्वर्टर वो हमें इस प्रकार स्क्वायर में हमें एसी करंट निकाल कर देती है, जो कि हमारे लोड के लिए बिल्कुल सही नहीं होती है। सिर्फ चलती है लेकिन उसमें बहुत कमियां देखने को मिलती है। आपको पता है डीसी करंट जो हमारी होती है वह इस प्रकार से डायरेक्ट होती है, उसी को शुद्धि करके इस प्रकार से बनाने का कोशिश किया है, एसी करंट बनाने की कोशिश किया, जो कि पूरी तरह से नहीं बन पाए, लेकिन बन चुका है। लेकिन इस प्रकार से हमें स्क्वायर में ही देखने को मिली है। इसी वजह से हमारे एसी करंट को प्रॉपर लोड प्रॉपर इस प्रकार से एसी सप्लाई नहीं मिलती है। इस वजह से हमारी फ़ैन जो होती है वह हमिंग के साउंड आवाज़ करती है। ठीक, तो अभी जो लेटेस्ट में जो अभी बीच में जो इन्वर्टर निकली थी उसकी जो साइन वेव होती है जो इन्वर्टर का, उसमें कुछ शुद्धिकरण करने का कुछ शुद्धिकरण किया, तो उसका क्या हुआ, उसमें भी उतनी अच्छा से नहीं हो पाया है। उसमें भी कुछ न कुछ इस प्रकार से वो जो हुआ एसी सप्लाई बनाने की कोशिश की, लेकिन इस प्रकार से बना है। ठीक, यहाँ जो आप यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से वह बनाने की कोशिश की, लेकिन आप देखेंगे जो है ये वाला जो एसी करंट सप्लाई जो फ्रिक्वेंसी है ये वाली और ये वाली थोड़ी मैचिंग हो रही है, लेकिन फिर भी इसके जैसी ये शुद्धि नहीं हो पाई है। लेकिन ये तो पूरी नहीं हो पाई है, ये जो हुआ थोड़ा सा इससे एडवांस में आया। ठीक, इसमें भी हमें प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी। ठीक, तो अभी क्या हुआ, ये साइन वेव हो गया, ये जो हुआ ये तो था स्क्वायर वेव हमारी इन्वर्टर था तो उसके पास इस प्रकार से सप्लाई दे रही थी, लेकिन ये जो हमारी साइन वेव इन्वर्टर है इसमें हमें थोड़ी बहुत कम कमियां देखने को मिल रही थी। लेकिन अभी जो लेटेस्ट में जो इन्वर्टर निकली है उसकी जो उसकी बात करें तो वो हमारी लगभग हमारी एसी करंट के जैसा ही
बिहेव करने लगा है। ठीक, हमारे एसी करंट जैसा ही एसी करंट वो अभी निकालने लगी है। लेकिन आपको बता दें, जो एसी करंट होती है डीसी, जो डीसी करंट को एसी करंट में कन्वर्ट करती है, उसमें कुछ न कुछ कमियां अक्सर आपको देखने को थोड़ी बहुत मिल ही सकती है। सेम उसी प्रकार से अभी का इन्वर्टर जो लेटेस्ट इन्वर्टर है उसमें हमें इसी प्रकार से मतलब ऐसी सप्लाई हमें दे रही है। ठीक, तो लेकिन उसमें भी थोड़ी बहुत कमी है, लेकिन ज़्यादा कमी नहीं है, लेकिन चल सकती है। लेकिन अभी फ़िलहाल चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम मस्त चलती है। और जो कि आप देख सकते हैं एसी करंट जैसा ही यह भी मतलब बिहेव करके इस प्रकार से एसी करंट बना दे। तो आपको हम बता दें, जब तक इन्वर्टर से जो हमारी इन्वर्टर पर लोड चलाने के बाद, इस फैन चलाने के बाद जो आवाज़ करती है, मेन मकसद यही होती है, हमारी जो इन्वर्टर होती है वो मतलब उस इन्वर्टर होती है हमारी लोड को प्रॉपर एसी करंट नहीं दे पाती है। इस वजह से जो हमारी लोड होती है, लोड में हमें एक जो साउंड हमें निकलती है, इसी जो हमारी इन्वर्टर होती है वो प्रॉपर एसी सप्लाई नहीं देती है लोड, किसी वजह से वो जो फ़ैन होती है उसमें हमें कुछ आवाज़ या फिर कुछ कमी देखने को मिलती है। तो इसी प्रकार बस इतना ही फ़र्क होती है दोस्तों। इसी मतलब यही सब चीज़ कारण की वजह से हमारी जो सीलिंग फ़ैन होती है, जो घड़े के सीलिंग फ़ैन, कूलर, फराटा फ़ैन कुछ भी होती है, वो हमारी आवाज़ करने लगती है। तो दोस्तों आप लोगों से उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में जितने भी डाउट हो गए वो सभी क्लियर हो चुके होंगे। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो किसी नेक्स्ट तब तक के लिए जय हिंद।